राज में विराजित थे और सद्गुरु रामानंद स्वामी से मिलने के लिए तत्पर थे। सांप्रदायिक इतिहास के तौर पर यह माना गया है कि भगवान श्री स्वामीनारायण ने अपने जीवन काल में सर्वप्रथम पत्र नीलकंठ वर्णी के रूप में सद्गुरु रामानंद स्वामी को लिखा था और उसमें भी सर्वप्रथम स्वस्ति श्री भुजनगर वाक्य के प्रयोग से इस धरा को सत्संग प्रवर्तन की आधारशिला के रूप में अंकित किया था। मैंने वो अलौकिक पल देखी है जब भगवान श्री स्वामीनारायण सर्वप्रथम भुज की इस धरा को करने पधारे थे, जिनके स्वागत में भुज के महाराजा ने श्री हरि का अभिवादन किया था। प्रभु को गजाधिरूढ़ होकर नगर में प्रवेश करवाया था। संतों, हरिभक्तों और नगरजनों ने यथाशक्ति मंगल द्रव्यों से प्रभु का हृदय भाव के साथ स्वागत किया था। ऐसी भव्य शोभा यात्रा को देख मुझे देवताओं की यात्रा दिखाई दे रही थी और इसी यात्रा में शामिल थे सद्गुरु रामानंद स्वामी के सत्संग के रंग से रंगे भुज के भक्तराज सुंदर जी सुथार। भगवान श्री स्वामीनारायण में अनन्य निष्ठा। माना जाता था कि जब भी कोई संत भुज नगर में पधारते तब दुर्जनों की हिम्मत नहीं होती थी कि उन संतों के सामने आंख उठाकर भी देख सके, क्योंकि भक्तराज सुंदर जी सुथार एक तो भगवान के परम भक्त थे और साथ में ही भुज महाराजा के मुख्य कारभारी भी थे। सुंदर जी सुथार जैसे अनगिनत भक्तों ने अपनी निष्ठा और सेवा से भगवान श्री हरि की कृपा प्राप्त की थी। अब वो समय आया जिसका मैं बेसब्री से इंतजार कर रहा था। भुज शहर में बढ़ते जा रहे सत्संग और भक्तों की संख्या के कारण यहाँ का अग्रणी भक्त समुदाय गढ़पुर पहुंचा, जहाँ पर भगवान श्री हरि पुष्प दोलोत्सव मना रहे थे। प्रभु के दर्शन करने के पश्चात सुंदर जी सुथार ने सभी भक्त समुदाय के प्रतिनिधि के तौर पर श्री हरि से भुज नगर में एक भव्य और दिव्य मंदिर निर्माण की प्रार्थना की। इस मंगल कामना को भगवान श्री हरि ने अपनी सहजता के साथ अनुमति दी और सद्गुरु वैष्णवानंद स्वामी को भुज शहर में भव्य मंदिर निर्माण हो वैसी आज्ञा दी। सूखी धरती रेत ही रेत, ना ही कुछ सुधारने और ना ही मंदिर निर्माण के लिए आवश्यक सामग्रियां। ऐसी कठिन परिस्थिति में भी सद्गुरु वैष्णवानंद स्वामी ने जो अपने परिश्रम से मंदिर का निर्माण किया और संप्रदाय के साथ साथ मंदिरों के इतिहास में भी अमर हो गया। संवत 1879 वैशाख मास शुक्ल पक्ष की पंचमी तिथि के दिन साकारित हुआ भव्य और दिव्य श्री स्वामीनारायण
श्री स्वामीनारायण ने इस मंदिर में भरतखंड के अधिपति राजाधिराज भगवान श्री नरनारायण देव को प्रतिष्ठित किया। प्रस्थापित इन मूर्तियों में उन्होंने अपना ऐश्वर्य प्रस्थापित किया, जिसके परिणाम स्वरूप इतने सालों से भगवान श्री नरनारायण देव अनेक भक्तों पर अपनी कृपा बरसाते आए हैं। अब जहाँ इतने प्रतापी देव प्रस्थापित हो, तो उस धरा पर दरिद्रता, दुख और निस्तेजता कैसे रह सकते हैं। भगवान श्री नरनारायण देव के सानिध्य में बड़े ही धूमधाम से सत्संग, त्योहार, उत्सव और महोत्सवों से लोगों के मन में एक नई ऊर्जा और सहज आनंद प्रस्फुटित होने लगा। भगवान श्री नरनारायण देव के प्रताप से न मात्र भुज नगर अपितु अन्य महान नगरों और समंदर के उस पार भी विदेश की धरा पर सत्संग के माध्यम से हमारी सनातन धर्म परंपरा का ध्वज लहराने लगा। भक्त को भजन और भूखे को भोजन, ये दोनों ही भगवान श्री नरनारायण देव के दरबार में परोसा जा रहा है। आज इस मंदिर के माध्यम से भगवान श्री स्वामीनारायण के सर्वजीव कल्याण की दिव्य भावनाओं को चरितार्थ करते हुए धार्मिक, सामाजिक, शैक्षणिक एवं आरोग्य लक्ष्य सेवाओं की भागीरथी बह रही है। तो आइए इस पावन और मुक्ति के महातीर्थ में हो रहे श्री नरनारायण देव द्विशताब्दी महोत्सव के तहत हम सभी भगवान श्री स्वामीनारायण के चरणों में, भगवान श्री नरनारायण देव के चरणों में उन सभी संतों को जिन्होंने अपने परिश्रम से मंदिर रूपी पारसमणि को हमें दिया है, उन सभी भक्तों को जिन्होंने अपने तन, मन और धन से इस महातीर्थ को संपोषित किया है, साथ ही मैं इस दिव्य धरा को और अंत में इस महातीर्थ को मैं यानी कलयुग बार बार नमन करता हूँ और ये भी कहना चाहता हूँ कि जब तक आकाश में सूरज और चंद्रमा स्थित रहेंगे, तब तक इस महातीर्थ की गाथा सबको सुनाता रहूंगा। जय श्री स्वामीनारायण। जय श्री स्वामीनारायण।